हेलो नमस्ते सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो कैसे हैं आप सब? आई होप यू आर फिट एंड डूइंग ग्रेट इन योर लाइफ। आज हमारे देश में सब लोग बीटेक सीएससी करना चाहते हैं, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग करना चाहते हैं। सबका कंसर्न ये होता है कि हमारी प्लेसमेंट कहाँ लगेगी, माइक्रोसॉफ्ट जैसी गूगल जैसी कंपनीज में हमारी प्लेसमेंट लग सकती है। तो आज हम आए हैं लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी और हम आपको मिलाने वाले हैं एक ऐसी स्टूडेंट ने जिसका प्लेसमेंट हुआ है माइक्रोसॉफ्ट में। तो आइए उनसे बात करते हैं और आपके सारे डाउट्स क्लियर करते हैं। तो आइए मिलते हैं उन मैम से जिनका एलपीयू से माइक्रोसॉफ्ट में प्लेसमेंट हुआ है। तो आइए उनके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो मैम प्लीज हमें बताइए आप कहाँ से हैं। हेलो, माय नेम इज़ गौरी शर्मा एंड आई एम फ्रॉम गुजरात एंड आई एम हियर फॉर द बीटेक कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग कोर्स। ओके, सो एज वी ऑल नो दैट इंडिया हैज लॉट्स ऑफ यूनिवर्सिटीज, देयर आर सम बिग और स्मॉल यूनिवर्सिटीज। तो आपने क्यों फैसला लिया कि आपको गुजरात से इतनी दूर से एलपीयू में एडमिशन लेना चाहिए? Well, actually there are a lot many opportunities in Gujarat as well, but in government sector, and then there is a lot many competition going on. So I decided for private sector, and then here there are so many opportunities and so many colleges are there, but LPU provides so many vast culture as well as the courses. For example, in BTech only, in CSE mechanical there are so many courses, and itself in CSE they provide from first semester only they provide different languages, and all the coding environment here is very vast. So I choose this यूनिवर्सिटी। ओके, तो आप अपनी एक बार प्लेसमेंट जर्नी के बारे में बताओ, फ्रॉम फर्स्ट ईयर टू दी लास्ट ईयर, फ्रॉम योर फॉर योर फाइनल ईयर। तो बहुत सारी जैसे फ्रेशर्स आते हैं उनके मन में यही होता है कि कहाँ प्लेसमेंट हो रहा है भाई, इतनी बड़ी कंपनीज में तो कैसे ही होगा। तो आपका कहाँ प्लेसमेंट हुआ है, कितने सीटीसी पे हुआ है, ये तो डिस्क्लोज नहीं करते शायद, लेकिन अपनी जर्नी के बारे में बताओ कि फ्रॉम फर्स्ट ईयर आपका क्या माइंडसेट था और टू द लास्ट कि आप कैसे उसे अचीव किया आपने। एक्चुअली फर्स्ट ऑफ ऑल हम कोविड बैच थे तो हमें इतना अपॉर्चुनिटी नहीं मिला था। हम सेकेंड ईयर में यहाँ पे आए थे, वो भी लास्ट टू मंथ्स के लिए। देन वी एंजॉयड एंड एक्सप्लोर दी कैंपस ओनली। देन इन थर्ड ईयर वी वर सीरियस बिकॉज ऑल द प्लेसमेंट प्रेशर वॉज स्टार्टेड एंड एलपीयू हैज सच अ यूनिक थिंग दैट दे प्रोवाइड इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज फ्रॉम सेवन्थ सेमेस्टर ओनली एंड दे विल गिव यू ओजीटी फ्रॉम सेवन्थ सेमेस्टर ओनली। सो वी वर गेटिंग अपॉर्चुनिटीज बट बिकॉज ऑफ दिस रिसेशन देर वर लॉट मेनी डिफिकल्टीज एंड लास्टली इन लास्ट अक्टूबर on 13th we were got the opportunity of Microsoft and then I decided to, I was not serious because obviously it is a dream company to everyone, so we were not that much serious, but we knew that we have to do it because we have given the CVs and everything. But luckily we got selected for the CVs and there were 12 students who got selected because it was only available for 18 hours to register, and then we got a CV shortlisted for 8 students. Then there were 3 rounds, 2 technical interviews, 1 HR interview, and then we got hired. This is how, because there is nothing called what we say huge thing to crack some these kind of companies, just be clear with your basics. As also this is a kind of myth also ki jo badi companies aati hain jaise Microsoft hui, Google hui, wo sirf IITs mein aati hain, hai na? To LPU jaise private university hai, to kya aapne bhi socha tha ki Microsoft aayegi and I'll get into my dream company? Microsoft is coming for the first time in LPU because they were trying, but as we know that LPU got NAC A++ and the things that are improving, obviously private sector was not that much appreciated in comparison to IITs because they are already on a higher position. So they believe that why to risk ourselves and get students from there, but now they are investing because they know that that private universities are doing well. For example, LPU has done NAC A++, has scored so much great score in that, so they decided to come to campus, I think, and they saw obviously the hardworking students here, the intelligence that they have, the knowledge they have, so I believe that is the reason they have came. So as far as the placement concerned, जितना हाथ एक स्टूडेंट का उसकी मेहनत होती है उसकी प्लेसमेंट के पीछे, उतना ही हाथ उसकी यूनिवर्सिटी का भी होता है। तो यूनिवर्सिटी ने क्या रोल प्ले करा आपको माइक्रोसॉफ्ट तक पहुँचाने में? LPU का एक बहुत अच्छी चीज़ है दैट दे प्रोवाइड यू नो दी प्लेसमेंट क्लासेस, पैप क्लासेस वी कॉल इट हियर, एंड दे गिव यू कॉन्फिडेंस इन योर सेल्फ बिकॉज वी हैव पैप क्लासेस इन देयर। सो मेनी स्टूडेंट्स आर देयर हु आर वीकन इन देयर इंग्लिश स्पीकिंग एंड दे डू नॉट हैव कॉन्फिडेंस, सो इन पैप क्लासेस दे गिव यू अपॉर्चुनिटीज टू डू प्रेजेंटेशन एंड एवरीथिंग सो दैट यू गेट कॉन्फिडेंस। एंड ऑन द अदर हैंड दे प्रोवाइड एनालिटिकल स्किल्स ऑल्सो, द टीचर्स आर गिविंग यू बेस्ट नॉलेज एज दे कैन। ऑल्सो टॉकिंग अबाउट द प्लेसमेंट सेल, हरपाल सर हैज हेल्प me so much in this and he has worked so hard for 8 years to get Microsoft in our campus and finally he did it, so I like to extend my thanks to him because he is the one who has worked so hard for us to get in Microsoft. So agar koi mehnat karna chahe, opportunities LPU deta hai, aur aisa nahi hai ki agar koi mehnat nahi karega to
वो अपनी ड्रीम कंपनी में नहीं पहुंच सकता. LPU इज प्रोवाइडिंग दी प्लेसमेंट क्लासेस एज वेल एंड देर आर लॉट्स ऑफ कंपनीज हु आर कमिंग टू LPU. तो अब बस ये बताओ कि जो जूनियर फर्स्ट ईयर में आए हैं तो वो तो यही सोच रहे होंगे कि भाई IIT में जाना था, कहाँ यहाँ पे आ गए, है ना. तो क्या ऐसी चीजें हैं जो उन्हें अब अपनी पीछे छोड़ के और अपनी आगे की जर्नी पे ध्यान देना चाहिए? एक्चुअली उन लोगों को पहले तो फोकस करना चाहिए, जो हो गया हो गया, अब उनको आगे कोडिंग पे अपना ध्यान देना चाहिए. फर्स्ट ईयर से अगर वो कोडिंग करेंगे तो देर इज नथिंग लाइक अ ह्यूज थिंग दैट यू डू नॉट क्रैक माइक्रोसॉफ्ट और गूगल और अमेजॉन एनीथिंग लाइक दैट, बिकॉज LPU प्रोवाइड्स एवरीथिंग एंड यू हैव टू वर्क अपॉन योर कोडिंग स्किल्स, बिकॉज इफ यू हैव स्किल्स यू विल गेट प्लेस्ड इन दीज बिग कंपनीज. एंड ऑल्सो अगर माइक्रोसॉफ्ट भी नहीं आ रही, 1000-2000 कंपनीज LPU में हर साल आती हैं, तो ऐसा नहीं है कि कोई भी बेरोजगार रह जाएगा, कंपनी तुम्हें कोई ना कोई ले ही जाएगी. तो एक और चीज़ बताओ कि ऐसी कौन सी स्किल सेट्स हैं जो आपने LPU में आके सीखी और आपके जूनियर्स को भी वही चीज़ें अप्लाई करके सीखनी चाहिए? आप LPU जैसे कि बहुत सारी वेरिएशन ऑफ लैंग्वेजेस प्रोवाइड करता है फर्स्ट सेमेस्टर से ही. सो आप कितनी सारी कंपनीज आती है जिनको जावा की रिक्वायरमेंट होती है, पाइथन की होती है, C++ की होती है, डेटा साइंस की होती है, वेब डेवलपमेंट की होती है. तो आपको अपनी फील्ड चूज करने का पूरा ऑप्शन मिलता है यहाँ से. आप अपनी फील्ड चूज करिए कि आपको सेकेंड ईयर तक समझ आ जाता है कि हमने इस फील्ड में जाना है, इस लैंग्वेज पे काम करना है. तो आप बस एक लैंग्वेज पकड़ लो स्टार्टिंग से ही, फर्स्ट ईयर से ही एक्सप्लोर करो. यूट्यूब है, आजकल सब कुछ यूट्यूब पे अवेलेबल है, आपकी फैकल्टीज हैं, आप सबसे बात कर सकते हो, उनसे जाके उनसे पूछ सकते हो कि आप किस चीज़ में क्या आपको पढ़ना चाहिए, कहाँ पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए. मेनली उनको डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिज्म करना चाहिए स्टार्टिंग से ही, और उसके साथ साथ उन्हें वेब डेवलपमेंट या फिर कोई भी डेवलपमेंट एक आना जरूरी है, बिकॉज आपको मल्टीटास्किंग होना बहुत जरूरी है आज के टाइम पे. और DSA आपका गेटवे है कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में एंटर करने के लिए. तो यही है कि जो फ्रेशर्स आते हैं वो सिर्फ ये सोचते हुए रह जाते हैं कि भाई BTech है तो हम पढ़ाई करते हैं, कोडिंग वोडिंग कर लेते हैं, ये वाली स्किल सीख लेते हैं, हम तो ड्रीम कंपनी में पहुंच जाएंगे. लेकिन एज फार एज आई ऑल्सो कंसर्न कि एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज DSA LPU इतनी अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करता है कि वो आपको पहुंचा ही देगा आपकी ड्रीम कंपनी में. क्योंकि जो बड़ी कंपनीज हैं उनको सिर्फ वो इंसान नहीं चाहिए जो सिर्फ एक टास्क करता है, उन्हें चाहिए मल्टीटास्किंग आए. तो उसके बारे में प्लीज कुछ बताओ. हमारे पास DSW है, वहाँ पे हमें कितने सारे अपॉर्चुनिटीज मिलती है. आपको इंग्लिश प्रोफिशिएंसी आजकल बहुत ऑब्वियसली चाहिए हर सेक्टर में, IT में ही नहीं, तो आपको उन चीज़ों में भी कॉन्फिडेंट होना बहुत ज़रूरी है. अगर आपको डांसिंग पसंद है, सिंगिंग पसंद है, बिकॉज कंपनी वॉन्ट्स नॉट ओनली दी बुक रबर्स, दोज हु रीड्स बुक्स एंड लर्न क्रैम्स थिंग्स, दे वॉन्ट एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी एज वेल. यू विल पार्टिसिपेट इन डांसिंग स्पोर्ट्स और देन दे विल नो दैट हाउ डू यू हैव बैलेंस्ड, बिकॉज दे विल गेट द आइडिया लाइक हाउ यू विल बैलेंस योर वर्क एंड लाइफ टुगेदर. सो दिस इज द थिंग, यू हैव टू पार्टिसिपेट इन दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज एज वेल. तो लास्टली कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू अगेन कि तुम माइक्रोसॉफ्ट में प्लेस हुई हो. इट्स फॉर ऑल ऑफ दी फ्रेशर्स, इट्स अ ड्रीम कंपनी, सो वी आर प्लीज टू हैव यू देयर इन आर यूट्यूब चैनल. तो लास्ट में बस यही कहूँगा कि आप LPU को कितनी रेटिंग्स देंगे और क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं जिनकी वजह से आप LPU को उतनी रेटिंग्स देंगे? I'll give on scale of 5, I'll give 4.5. All the facilities, for example, the infrastructure, the things like hostels, they have provided the mess, the food, the teachers, the faculties, the placement department, everything is just great. And one thing is you have to be serious about everything and you have to study as well as participate in things. So to get a good college life as well as a good career. So thank you so very much for coming to our channel. Thank you so very much.